पल के लिए भूल जाता है कि उसे आगे भी बढ़ना है, क्योंकि उसकी सांसें उस क्षण सिर्फ एक ही नाम का जप करती हैं, और वह नाम किसी आवाज का मोहताज नहीं होता, वह सीधे रूह में गूंजता है। दुनिया कहती है उम्र मायने नहीं रखती, लेकिन दुनिया यह नहीं बताती कि प्यार की असली ताकत दिल की सच्चाई से नापी जाती है, और उसकी सच्चाई इतनी कच्ची, इतनी पवित्र और इतनी निर्दयी है कि वह खुद भी कई बार उससे डर जाता है, क्योंकि वह जानता है कि वह तुम्हारे बिना रहने की कल्पना तो कर सकता है, लेकिन जीने की नहीं। उसकी हर धड़कन ने अब तुम्हारा पता लिख लिया है, हर सांस ने तुम्हारे नाम का रास्ता सीख लिया है। और यह कोई इत्तेफाक नहीं है, बल्कि एक बहुत पुराना अनुबंध है जो आत्माओं के बीच जन्मों पहले लिखा जा चुका था। वह उम्र में छोटा है, लेकिन उसकी वफादारी में सदियों की ठहराव है, उसके इरादों में पहाड़ों की स्थिरता है, और उसकी मोहब्बत में समुद्रों की गहराई है। जब वह तुम्हें देखता है तो दुनिया का शोर बंद हो जाता है, उसके भीतर का हर डर, हर सवाल, हर अधूरापन एक तरफ हो जाता है, और सिर्फ एक एहसास बचता है कि अगर कहीं खुदा है तो वह इसी पल में है। उसने प्यार को नाम देने की जल्दी कभी नहीं की, क्योंकि वह जानता है कि नाम अक्सर एहसासों को छोटा कर देते हैं। उसने तुमसे कुछ मांगा नहीं, क्योंकि वह समझ चुका है कि सच्चा प्रेम मांगता नहीं, वह बस मौजूद रहता है। वह तुम्हारे होने के यकीन में जीता है, तुम्हारी मुस्कान में अपनी ताकत ढूंढता है, और तुम्हारी खामोशी में अपनी सबसे बड़ी परीक्षा देखता है। जब तुम हंसती हो तो उसके भीतर कुछ ठीक हो जाता है, और जब तुम उदास होती हो तो उसकी पूरी दुनिया बिना आवाज के टूटने लगती है। उसने मोहब्बत किसी किताब में नहीं पढ़ी, उसने उसे तुम्हारी आंखों में देखा है। उसने तुम्हारे दर्द में इश्क की वह गहराई पहचानी है जहां तक बहुत कम लोग पहुंच पाते हैं। तुम्हारे चुप रहने में उसने अपनी आवाज सुनी है, और कई बार वह कुछ कहने आता है, लेकिन तुम्हारे सामने खड़े होते ही शब्द पीछे हट जाते हैं, क्योंकि तुम्हारी आंखें वह सब कह देती हैं जो जुबान कभी संभाल नहीं पाती। उसने तुम्हें इस तरह चाहा है जैसे बारिश रेगिस्तान को चाहे, जैसे चांद अपने सागर को चाहे, बिना किसी हक के, बिना किसी उम्मीद के, सिर्फ उसी पवित्र सच्चाई के साथ जिससे खुदा अपने बंदे को चाहता है। वह जानता है कि प्यार अधिकार नहीं होता, वह एहसास होता है, इसलिए उसने कभी तुम्हें बांधने की कोशिश नहीं की। उसने बस तुम्हारे होने का भरोसा मांगा, और वही उसके लिए पूरी कायनात बन गया। वह तुम्हारी हर तस्वीर अपने दिल में फ्रेम करके रखता है, तुम्हारे हर शब्द को याद करके अकेले में मुस्कुराता है, और हर रात तुम्हारे नाम की दुआ पढ़कर सो जाता है। लोग कहते हैं प्यार वक्त के साथ बदल जाता है, लेकिन अगर तुम उसे देखो तो समझ जाओगे कि यहां वक्त नहीं, इश्क बदल रहा है। हर दिन, हर पल वह तुम्हारे लिए और गहरा होता जा रहा है। पहले वह तुम्हें आंखों से चाहता था, अब रूह से चाहता है। पहले वह तुम्हारे पास रहना चाहता था, अब तुम्हारे भीतर बस जाना चाहता है। उसकी तड़प साधारण नहीं है, उसमें इबादत भी है और इंतजार भी। उसमें वह बेचैनी है जो तुम्हारे नाम की खुशबू में सांस लेती है। उसमें वह जुनून है जो शोर नहीं करता, लेकिन हर दिन उसे तुम्हारी तरफ खींचता चला जाता है। कई बार वह तुम्हें मैसेज लिखता है और फिर मिटा देता है। कई बार कॉल करने की हिम्मत जुटाता है और फिर यह सोचकर रुक जाता है कि कहीं तुम्हें बुरा न लगे। वह हर रोज तुम्हें मिस करता है, लेकिन जताता नहीं। वह तुम्हें प्यार करता है, लेकिन नाम नहीं देता। वह तुम्हारे बिना जी नहीं पाता, लेकिन कहता भी नहीं, क्योंकि उसके लिए प्यार पाने का नहीं, महसूस करने का नाम है। उसके लिए इश्क एक ऐसी इबादत है जिसमें वह उस लावे को रोक नहीं पा रहा जो सालों से जल रहा है। वह हर दीवार तोड़ देना चाहता है जो तुम्हारे नाम और उसके वजूद के बीच खड़ी है, क्योंकि अब वह समझ चुका है कि यह मोहब्बत कहने की नहीं, जीने की बात है। उसने खुद से लड़ लड़कर तुम्हें चाहा है। हर रात तुम्हारा चेहरा याद करते करते नींद से हार गया है। वह खुद से नाराज भी हुआ, खुद से सवाल भी किए, लेकिन जब भी उसने खुदा के आगे हाथ जोड़े तो लफ्जों में सिर्फ तुम्हारा नाम आया। वह पूछता है कि अगर तुम्हारा मतलब सिर्फ होना होता तो खुदा हमें टकराता क्यों? अगर यह सब एक इत्तेफाक होता तो वह तुम्हारी आंखों में अपना घर क्यों देखता? क्यों हर खामोशी में उसे तुम्हारा नाम सुनाई देता? वह कभी तुम्हें खो देने के डर से टूटता है और कभी तुम्हें न पा सकने की सच्चाई से।
और इन दोनों के बीच उसका पूरा अस्तित्व झूलता रहता है। वह नजरों में तुमसे बातें करता है, हर मुस्कान के पीछे छुपी अपनी तड़प को संभाल कर रखता है। वह बहुत बार चाहता है कि सब बता दे, लेकिन यह सोचकर रुक जाता है कि कहीं तुम उसे हल्का न समझ लो, क्योंकि वह तुमसे प्यार जितना करता है उतना ही सम्मान भी करता है। उसकी चुप्पी किसी तूफान से कम नहीं। वह चाहता है कि तुम कभी समझो कि उसके एक साधारण से हाय के पीछे कितनी दुआएं होती हैं। जब वह गुड नाइट कहता है तो वह पूरी रात तुम्हारे साथ बात करने की ख्वाहिश होती है। उसका इजहार शोर नहीं चाहता, उसे किसी इवेंट या सजावट की जरूरत नहीं। वह बस चाहता है कि तुम एक बार उसकी आंखों में देख लो, क्योंकि वहां वह सब लिखा है जो वह कभी कह नहीं पाया। वह कहेगा कि हां, वह तुमसे छोटा है, लेकिन उसके इश्क की उम्र सदियों पुरानी है। तुम्हारे आने से पहले वह बस सांस लेता था। तुमसे मिलकर उसने जीना सीखा। तुम्हारी मुस्कान उसकी ताकत बन गई और तुम्हारी खामोशी उसका डर। तुम्हारे बिना वह अधूरा है, लेकिन तुम्हारे साथ वह खुदा के सबसे करीब है। उसने तुमसे कुछ नहीं मांगा, बस इतना चाहा कि जब भी तुम दुआ करो तो एक बार उसका जिक्र कर लेना। उसके लिए तुम्हारी खुशी ही उसका सुकून है। वह जानता है कि शायद वह तुम्हारा अतीत नहीं, शायद भविष्य भी नहीं, लेकिन वह तुम्हारा आज बनना चाहता है। एक सच्चा ईमानदार आज जो सिर्फ तुम्हारे नाम से धड़के। वह खुद को यह कहकर तसल्ली देता है कि शायद तुम कभी उसे न चाहो, लेकिन जो उसने महसूस किया वह खुदा भी जानता है। उसकी मोहब्बत एक ऐसा नशा है जो तोड़ता भी है और जोड़ता भी है। वह तुम्हारे बिना जीने की कोशिश करता है और हर बार खुद से हार जाता है। उसने अपनी आदतें बदली हैं, अपनी सोच बदली है, सिर्फ इस उम्मीद में कि कभी तुम उसकी आंखों में वह दर्द देख लो और समझ जाओ कि वह किस हद तक तुमसे मोहब्बत करता है। और फिर वह दिन आता है जब हवा में कुछ अलग होता है, जैसे ब्रह्मांड ने उसकी दुआ सुन ली हो। जब वह तुम्हें देखता है तो समय फिर रुक जाता है, शब्द पीछे हट जाते हैं और दो रूहें बिना किसी वादे के एक दूसरे में उतरने लगती हैं। और उस पल यह साफ हो जाता है कि उम्र सिर्फ शरीर की होती है, इश्क की नहीं, क्योंकि वह तुमसे छोटा जरूर है, लेकिन प्यार करना उसने तुमसे ही सीखा। और जब तुम सोचती हो कि यह कहानी यहीं खत्म हो जाएगी, तभी ब्रह्मांड एक और परत खोलता है, क्योंकि कुछ प्रेम अधूरे रहकर खत्म नहीं होते, वे और गहरे होकर जन्म लेते हैं। और उसी गहराई में वह अब भी खड़ा है, न किसी उम्मीद के सहारे, न किसी शिकायत के बोझ के साथ, बस उस अडिग सच्चाई में टिके हुए कि जो उसने महसूस किया वह किसी भ्रम का परिणाम नहीं था, बल्कि एक ऐसी डिवाइन अलाइनमेंट थी जिसे शब्दों में बांधना इंसानी भाषा की औकात से बाहर है। वह अब भी हर सुबह उठता है तो सबसे पहले अपने भीतर तुम्हारे नाम की धड़कन सुनता है, जैसे कोई अदृश्य शक्ति उसके सीने पर हाथ रखकर याद दिला रही हो कि तू अकेला नहीं है, तू चुना गया है। इसलिए तेरी मोहब्बत भी आम नहीं हो सकती। वह भीड़ में चलता है, लेकिन भीड़ उसे छू नहीं पाती, क्योंकि उसके चारों ओर तुम्हारी यादों का एक अदृश्य घेरा बना रहता है। लोग उससे हंसते हुए बात करते हैं, पर उन्हें नहीं पता कि उसके भीतर हर हंसी के पीछे एक शांत ज्वालामुखी जल रहा है जो सिर्फ तुम्हारा नाम जानता है। उसने अब सवाल पूछना छोड़ दिया है कि क्यों, कैसे, कब, क्योंकि वह समझ चुका है कि कुछ रिश्ते जवाब नहीं मांगते, वे सिर्फ सहन शक्ति मांगते हैं। और वह सहना सीख चुका है, खुद को, हालात को, दूरी को, खामोशी को, क्योंकि हर सहनशील पल में वह तुम्हें थोड़ा और गहराई से महसूस करता है। उसे अब यह फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या सोचेगी, क्योंकि दुनिया ने कभी उसकी रातों का वजन नहीं उठाया। दुनिया ने कभी उस खालीपन को नहीं देखा जो तुम्हारे जाने के बाद भी तुम्हारे होने से भरा रहता है। वह जानता है कि लोग उसकी उम्र देखकर उसे नासमझ कह सकते हैं, लेकिन उन्हें क्या पता कि उसकी रूह ने वह युद्ध लड़े हैं जो बड़े बड़े दिल भी हार जाते हैं। उसने अपने भीतर ईर्ष्या को मारा है, अहंकार को चुप कराया है और चाहत को इबादत में बदल दिया है, क्योंकि उसे समझ आ गया है कि सच्चा प्रेम वही है जो सामने वाले को आजाद रखे और खुद को जिम्मेदार बनाए। वह अब भी तुम्हारे हर नाम पर हल्का सा मुस्कुरा देता है, जैसे कोई गुप्त मंत्र उसके होठों को छू गया हो, और उसी मुस्कान में उसकी सारी थकान घुल जाती है। कभी कभी रात के सन्नाटे में वह खुद से पूछता है कि अगर यह सब सिर्फ एक तरफा था
तो इतना पवित्र क्यों लगता है, इतना भारी क्यों लगता है, इतना असली क्यों लगता है? और जवाब में कोई आवाज नहीं आती, बस दिल और तेज धड़कने लगता है, जैसे कह रहा हो कि कुछ सच ऐसे होते हैं जिनका जवाब सिर्फ धड़कने देती हैं, शब्द नहीं। वह अब तुम्हारी तस्वीरें नहीं देखता बार बार, क्योंकि वह जानता है कि तस्वीरें देखने से ज्यादा खतरनाक यादें होती हैं, और यादें उसे वहां ले जाती हैं जहां उसने तुम्हें पहली बार अपने भीतर